दोस्तों ऑस्ट्रिच जो कि दुनिया का सबसे तेज़ दौड़ने वाला पक्षी के नाम से भी जाना जाता है, पर क्या आपको इससे जुड़ा हुआ ये फैक्ट पता है कि ऑस्ट्रिच खाना खाने के तुरंत बाद पत्थर खाने लगता है, जिससे कि उसके अंदर का जो डाइजेस्टेड फूड है वो और क्रस्ट होके अच्छे से डाइजेस्ट हो जाए, क्योंकि उसके दांत नहीं होते हैं तो वो अपने फूड को चबाएगा कैसे, इसलिए वो स्टोन्स को खाता है। ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा ऐसी और अमेजिंग वीडियोस के लिए।